ये देखिए इनका सोने का तरीका है। इस तरीके से ये सोए हुए हैं मेरे पेट के ऊपर। ये है काना और ये है जो दूसरा सोया है ट्वीटी। दोनों मेरे पेट पे सोए हुए हैं। नट्स दोनों सोए हुए हैं। दोनों ही बच्चे हैं ये। और देखो किस तरीके से सोए हुए हैं, कूलर की हवा में सोए हुए हैं। बहुत आनंद, मेरे पेट पर सोए हुए हैं। देखो मैं इतनी आवाज़ भी बोल रहा हूँ लेकिन आराम से सोए हुए हैं। और मैं इतना हिल भी रहा हूँ, मेरे को ये बीच में जागा था और आराम से सोए हुए हैं। मैं हिल भी रहा हूँ फिर भी सोए हुए हैं। देखिए आराम से सोए हैं, मैं हिल भी रहा हूँ लेकिन सो रखे हैं।